आपका दोस्त राधे श्याम भावसार। लॉन्ड्री बिजनेस शुरू करना चाहते हैं आप, इंडस्ट्रियल लॉन्ड्री शुरू करना चाहते हैं, टेंट हाउस का काम, लॉजेस का काम, काफी हेवी लोड अगर आप मशीन में वॉश करना चाहते हैं तो इसी से रिलेटेड वीडियो है। आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। आपको क्वेश्चन ये होता है कि मशीन कौन सा ले। एक तो हॉरिजॉन्टल साइड लोडर वॉशिंग मशीन आता है वो लेना है, या फिर फ्रंट लोड जो ऑटोमेटिक मशीन्स होते हैं वो लेने हैं। तो अभी जस्ट सर्टनली हमारे एक सब्सक्राइबर ने यानी ट्रेनिंग के लिए भी यहाँ पे आए थे वो, तो उन्होंने ट्रेनिंग आने से पहले मशीन का ऑर्डर दे दिया। वो मशीन था फ्रंट लोड इंडस्ट्रियल वॉशिंग मशीन। कंपनी दावा करती है कि हमारा मशीन काफी अच्छा है, काफी यूजफुल है, लेकिन हमारे सब्सक्राइबर को इंडस्ट्रियल लॉन्ड्री का बिजनेस करना है। उन्हें टेंट हाउस के जो बड़े बड़े लॉट होते हैं वो मशीन में वॉश करने हैं। तो कंपनी वालों ने उन्हें कहा कि टेंट हाउस का काम आप इस मशीन में कर नहीं सकते हो। हालांकि वो 30 kg का मशीन है, लेकिन उन्होंने क्यों कहा मुझे मालूम नहीं। और मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे कल ही क्वेश्चन करके पूछा कि सर अब क्या कर सकते हैं। मैंने कहा कि सर अभी ये मशीन जो है इसकी गारंटी तो मैं भी नहीं लेता हूँ। एक सिंपल आपको एक प्रोसेस बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वॉशिंग मशीन है। जो मुझे लगता है, जो मेरा नॉलेज है वो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। अगर आपको मशीन लेना है तो आपका जो पैसा होता है सही मशीन पे लगे, यानी आपको पछताना ना पड़े। क्योंकि जब हम ये मशीन में इन्वेस्ट कर देते हैं तो हमारे पास पैसा बचता नहीं है कोई और मशीन लेने के लिए, क्योंकि बिजनेस हमने अभी तक शुरू नहीं किया है। तो ये मेरा सिंपल एक एक्सप्लेनेशन है। मेरे पास जो मशीन है वो कुछ ऐसा है, मींस उसको यहाँ पे भी सपोर्ट है कास्टिंग की प्लेट का, और यहाँ पे भी सपोर्ट है कास्टिंग की प्लेट का। यहाँ पे वो हैंगिंग हुआ है, मींस अभी ये बेल्ट के ऊपर ये मशीन इस तरह से घूम सकता है। और मेरा मशीन अगर 30 kg का हो, मेरे पास 15 kg का मशीन है, तो उस मशीन में मैं एक्स्ट्रा लोड भी वॉश कर सकता हूँ और वो ऐसा डगमगाएगा नहीं या प्रॉपर वॉश होगा। इसको काफी अच्छा सपोर्ट होता है दोनों जगह से। तो ये मशीन मैं सजेस्ट करता हूं लेने के लिए, और हो सके तो कास्टिंग में लीजिए क्योंकि काफी हेवी मशीन होता है। और वो मशीन बनाते हैं ग्लोबल लॉन्ड्री इक्विपमेंट, जिनका नंबर मैंने कमेंट बॉक्स में छोड़ा है, तो आप उनको कांटेक्ट कर सकते हो। वो भी मशीन से रिलेटेड आपको अच्छी सी इंफॉर्मेशन और गाइडेंस देंगे फ्री में, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड ने मशीन लिया है वो कुछ इस तरह से लिया है, यहाँ इस तरह से ऐसा, उसको बोलते हैं ये जो बास्केट है अंदर का वॉशिंग टब बोलते हैं आप इसे, तो वो है। और इसको एक जगह से सपोर्ट है, यहाँ से इतना खास सपोर्ट इसको होता नहीं है। तो अगर मैं इसमें अगर बहुत ज्यादा लोड डालूं, क्योंकि ज्यादा लोड है टेंट हाउस का काम या कोई ओवरलोड अगर मुझे वॉश करना हो, तो ये मशीन कुछ ऐसा होगा, प्रॉपर घूमेगा नहीं, प्रॉपर वॉश करेगा नहीं। ये मेरी थ्योरी है। और इसमें जो अगर आप कुछ मुझे अच्छा सा नॉलेज प्रोवाइड कर सकते हो तो करिए प्लीज, मेरे डाउट क्लियर हो जाएंगे और मेरी वजह से काफी सब्सक्राइबर फ्रेंड्स के डाउट क्लियर होंगे। अभी उस कंपनी ने कहा कि हम हेवी लोड इसमें वॉश नहीं कर सकते, तो इसका यही रीजन है कि इसे एक तरह से उसको सपोर्ट होता है, दूसरी तरह से इसको प्रॉपर सपोर्ट नहीं होता है। तो हम इसमें ज्यादा वॉश कपड़े हेवी लोड इसमें डाल नहीं सकते, बस यही रीजन है। तो आपका पैसा इसमें वेस्ट होगा। और ये जो है, जो हमारे पास जो मशीन है जो ग्लोबल लॉन्ड्री इक्विपमेंट बनाते हैं, इसमें दोनों तरफ काफी हेवी कास्टिंग की प्लेट्स लगी होती है और उसके ऊपर बेरिंग से ये जो बास्केट होता है वो उसके ऊपर हैंग होता है, तो ये इसे घूमने भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता। और वो काफी हेवी मटेरियल लगा होता है उसमें। तो बस यही है, अगर आपको पैसा सही से इन्वेस्ट करना है, सही से मशीन लेने की सोच रहे हो, तो एक बार ग्लोबल लॉन्ड्री इक्विपमेंट विनायक शिंदे सर जी को कॉल जरूर कीजिए। मुझसे अच्छा गाइडेंस वो आपको कर सकते हैं, तो उनका नंबर मैंने कमेंट बॉक्स में छोड़ा है। मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड को जैसे अभी उनको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गई है, तो वो आपके लिए नहीं हो, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो आपको अगर थोड़ी भी अच्छी लगी हो
तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह की यूजफुल वीडियोस मैं रेगुलरली लाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कोई वीडियो आपके काम की होगी तो मिस ना हो, इसीलिए आप बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कीजिए। और कुछ क्वेश्चन हो तो आप विनायक शिंदे सर जी को पूछ सकते हो और मुझे भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए, जो भी लॉन्ड्री बिजनेस इंटरेस्टेड हो और जिसे इस मशीन परचेस करना हो। तो फ्रेंड्स, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू। प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।